हाय भैया, नमस्ते। अंडा फार्मा पोल्ट्री फार्म, डेयर फार्म के बारे में हम आपको बताए थे। देखिए, इसका शेडिंग का काम हो गया है, प्लेटफार्म का भी काम हो गया है, और जिसमें केज लगता है उसका फ्रेम का भी काम हो गया है। देखिए, तो ये जो केज का फार्मा है तैयार हो गया है, बहुत बढ़िया काम हुआ है। यहाँ से वहाँ तक देखिए पूरा एकदम लाइन में है, दिख रहा है शायद। ऊपर का जो सीट का काम है वो भी हो गया है फाइनल। अब इसमें जाली और केज लगाना और प्लम्बिंग का काम बचा है, वो भी समय पर खत्म हो जाएगा। यहीं तक का वीडियो बनाए हैं हम। अब काम थोड़ा रुक के होगा यहाँ पे। कहीं भी कैसा भी अंडा फार्मा, मुर्गी फार्मा, लेयर फार्म का गोदाम बनवाना हो, रेलवे में काम हो, सीट छपरा का, कितना भी लोहा का कोई भी काम हो, स्टील हो, एल्युमिनियम हो, प्लम्बर हो, इलेक्ट्रीशियन हो, नीचे से लेकर के पूरा लास्ट ऊपर तक जितना दिख रहा है सब हम लोग करते हैं। इसका काम किसी को भी करवाना हो तो एक बार संपर्क कीजिए, और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और सपोर्ट कीजिए कि जितना आगे बढ़ा सकें बढ़ाइए। और कहीं भी गांव में किसी का भी काम हो रहा हो, या खुद मिस्त्री हैं, किसी को सीखना हो, कुछ भी, एक बार संपर्क करें, काम करवाएं, एक बार मौका दें, उसके बाद देखें कैसा काम हो रहा है। बहुत अच्छा काम करते हैं हम लोग। ये जो केज का फार्मा बना है, ये इसका मापी वगैरह तो अभी हम इस पे नहीं बताएंगे। अगर कहीं और फार्मा शुरू होता है तो शायद बताएंगे, या फिर कापी पे समझाएंगे, पेन कापी से जो ड्राइंग बना करके। लाइक कीजिए, सपोर्ट कीजिए, आगे बढ़ाइए। कहीं भी काम करवाने के लिए डिस्क्रिप्शन में जा करके मेरा नंबर दिया हुआ है। मेरा नंबर है 6386883054। कहीं भी काम करवाने के लिए एक बार मौका दीजिए, उसके बाद देखिए। थैंक यू, धन्यवाद, नमस्कार।